मिले हुए समय को अच्छा बनाओ मित्र, क्योंकि समय खुद चलकर तुम्हारे पास नहीं आता। बीता हुआ कल सिर्फ एक याद है और आने वाला कल तुम्हारी आज की मेहनत पे टिका है। लोग क्या कहेंगे ये सोचना बंद करो, क्योंकि लोगों का काम ही है बस बातें बनाना। जब तुम कामयाब होगे तब वही लोग ताली बजाएंगे। इसलिए रुको मत, बस अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ते